तो गाइज आपके भी फ़ोन में आवाज़ डबल आ रही है, तो इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ कि कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। और वीडियो को शुरू करने से पहले जो भी हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हमारे चैनल का नाम है टेक NRK। तो गाइज सबसे पहले हम क्या करेंगे कि कॉल मिला लेंगे किसी को, जिसको आप कॉल करना चाहते हैं उस पे हम कॉल को मिला लेंगे। तो चलिए हम कॉल को मिला लेते हैं। तो यहाँ पे हम कॉल को मिला लिए हैं। स्पीकर को ऑन नहीं कर सकते हैं, तो देख सकते हैं यहाँ से स्पीकर ऑन और ऑफ हो रहा है। और यहाँ पे हम लाउड स्पीकर को बंद कर लेंगे इस तरह से। उसके बाद देखेंगे कि मेरा प्रॉब्लम ठीक हुआ है कि नहीं, क्योंकि लाउड स्पीकर पे बात करने से डबल आवाज़ निकलती है। तो यहाँ पे बंद करके फ़ोन कर सकते हैं। और इससे भी प्रॉब्लम ठीक नहीं हुआ है तो आप क्या करेंगे कि अपना हैंडसेट या ईयरफोन को मोबाइल से कनेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर अपने फ़ोन में हेडसेट को लगाकर कॉल करें और चेक कर लें कि आपके मोबाइल में डबल आवाज़ ठीक हुई है या नहीं। और गाइज यहाँ से आपको हेडफोन या ईयरफोन लगाने पर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई है, तो हम क्या करेंगे कि रीस्टार्ट बटन पे हम चले जाएंगे। तो यहाँ पे हम अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ से आप देख सकते हैं कि यहाँ पे रीस्टार्ट का बटन लिखा हुआ है, इस पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ से देखेंगे कि मेरा प्रॉब्लम ठीक हुई है कि नहीं। तो यहाँ पे रीस्टार्ट पे हम क्लिक कर लेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं मेरा मोबाइल ओपन हो चुका है। और फिर से हम कॉल को दोबारा लगाकर चेक कर लेंगे कि आवाज़ ठीक हुई है कि नहीं। तो और यहाँ से ये भी प्रॉब्लम नहीं हुई है, तो फिर अब लास्ट सेटिंग में हमको जाना है। तो हम क्या करेंगे, सेटिंग के ऑप्शन में चले जाएंगे। तो हम सेटिंग के बटन को ऑन कर लिए हैं। सेटिंग के बटन को ऑन करने पर हम क्या करेंगे कि कहाँ चल, तो यहाँ पे हम रीसेट के ऑप्शन में आ गए हैं। और उसके बाद क्या करेंगे कि रीसेट वाईफाई मोबाइल एंड ब्लूटूथ, इस पर हम क्लिक करेंगे और इसमें हम चले जाएंगे। इसमें जाने के बाद हम क्या करेंगे कि फिर से इस पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने पे क्या करेंगे, रीसेट का सेटिंग यहाँ पे दिखने को मिल रहा है, तो इस पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ से आने के बाद इसको फिर से क्लिक करेंगे तो यहाँ पे मेरा मोबाइल रीसेट हो जाएगा। देख सकते हैं कि बंद होने लगा। और फिर से यहाँ से आप मोबाइल को खोलिएगा तो आपका प्रॉब्लम ठीक होगा। तो हो सकता है नहीं होना रहेगा, तो आप अपने किसी इलेक्ट्रिक के दुकान में जाकर आप अपने मोबाइल को चेक करवा सकते हैं। तो गाइस हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और वीडियो कैसी लगी हो तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर।